देश दुनिया की हर वड्डी खबर लई हुणे डाउनलोड करो नंबर 1 न्यूज़ ऐप दैनिक सवेरा टाइम्स। करोना महामारी करके पिछले 7 महीने तो स्कूल जड़े ने बंद पे हुए सी, हुण स्कूलों नूं खोलण दी इजाजत पंजाब सरकार वालों दी गई है और इस दे तहत SOP यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जिहड़ा वह भी जारी किया गया, जिस दे तहत जिहड़े भी स्कूल आणगे बच्चे उन्हां दी थर्मल स्कैनिंग की जा रही है और बच्चों नूं जिहड़ा मास्क पहनना भी जरूरी जिहड़ा वह हिदायतां दित्तियां गईआं ने। नाल ही जिहड़े भी बच्चे स्कूल 'च एंटर करनगे वह हाथ नूं सैनेटाइज़ भी करनगे। तुहानूं दस दईए करीब करीब 7 महीने हो चुके ने स्कूल जिहड़े ने वह बंद पए ने, जिस करके लगातार बच्चों की पढ़ाई जिहड़ी प्रभावित हो रही सी, पर ऑनलाइन पढ़ाई जिहड़ी है इन्हां नूं बच्चों नूं दी जा रही सी। पर हुण बच्चों वास्ते स्कूल जिहड़े ने खोले गए ने, 9वीं तो 12वीं तक के बच्चे ने जिन्हां वास्ते सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल खोल दिए गए हैं। हुण असीं खड़े हाँ माल रोड के सरकारी स्कूल ते, जिथे कि विद्यार्थी स्कूल अंदर आ रहे हैं। तुसीं देख सकते हो एंट्रेंस ते थर्मल स्कैनिंग की जा रही है और नाल ही बच्चों वास्ते सैनिटाइज़ भी लगाया गया ता जो बच्चे अपने हाथ सैनिटाइज़ करके ही अगे क्लासा वाल जा सकन। और तुसीं देख सकते हो इत्थे मार्किंग भी की गई है ता जो बच्चे जिहड़े ने सोशल डिस्टेंसिंग भी मेनटेन रख सकन और इत्थे करीब 2 मीटर की दूरी पर मार्किंग भी जिहड़ी वो स्कूल वालों की गई है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ 54 ਪੇਜਾਂ ਦੀ SOP ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਇਨ ਬਿਨ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਖਤ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਸਕੂਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਾਰਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ 2-2 ਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਬੇਟਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਸਕੂਲ ਆ ਰਹੇ ਹੋ? ਦਿਲਨਾਸ ਕੌਰ, 7 ਮਿੰਟਸ ਬਾਅਦ। ਕਿੰਨਵੀਂ ਜਮਾਤ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? +1। ਜਦੋਂ ਦਾ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਕਾਫੀ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, 7 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਕੋਲ ਹੋ ਗਏ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋ ਗਈ ਸੀ? ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਸਟਰਬ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਸਾਡੇ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਨਾਲ ਨਾਲ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਪਰ ਜੋ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਰਨੀ ਸਕੂਲ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਔਨਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਕਾਫੀ ਫਰਕ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਕੂਲ ਆ ਕੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਨਵਰਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਟੀਚਰਸ ਨਾਲ ਅਤੇ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਤੋਂ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਆ। ਬਾਕੀ ਮੈਥਸ ਵਗੈਰਾ ਕਾਫੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਡਿਫੀਕਲਟ ਸੀਗੀ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਤੋਂ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਸਕੂਲ ਆਉਣਾ ਪਿਆ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਗਏ ਨੇ, ਅੱਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਟੀਚਰਸ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ, ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਹੋਏਗਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ। ਹੋਰ ਵੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਮੇਨਟੇਨ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਬੇਟਾ ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਕਲਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਨਵਨੀਤ ਕੌਰ, ਆਈ ਰੀਡ ਇਨ 11th ਕਲਾਸ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ। ਨਵਨੀਤ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਆਏ ਹੋ 7 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਆਈ ਫੀਲ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਟੂ ਕਮ ਇਨ ਸਕੂਲ ਆਫਟਰ ਵੈਰੀ ਲੌਂਗ ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਇਨ ਲੋਕਡਾਊਨ ਐਟ ਹੋਮ। ਅੱਛਾ, ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਨੇ ਅਲੋ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੂਲ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ? ਯੈਸ ਸਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਹਿਮਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭੇਜਣਾ, ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਏ? ਯੈਸ ਸਰ, ਮਾਈ ਮੋਮ ਡੈਮ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡਿਸਟਰਬ ਅਵਰ ਸਟੱਡੀ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ। ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਟੱਡੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਇਸ ਕਾਲ ਦੌਰਾਨ ਇੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਈ ਹੈ? ਇਟਸ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 7 ਮੰਥ, ਇਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਡਿਫੀਕਲਟ ਟੂ ਰਿਕਵਰ ਅਵਰ ਸਟੱਡੀ ਆਫ ਐਂਡ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਆਫ ਦੀ +1, ਦੈਟਸ ਵਾਈ। ਹੁਣ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀ ਸਟੱਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁੱਟ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਕੂਲ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕਿਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲਾ ਸਿਲੇਬਸ ਜਿਹੜਾ ਕਵਰ ਕਰ ਪਾਓਗੇ? ਯੈਸ ਸਰ, ਅਵਰ ਟੀਚਰ ਆਰ ਵੈਰੀ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਐਂਡ ਸਪੋਰਟਿਵ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟਸ ਇਟ। ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ ਵਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ 7 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬੀਤ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਕਰਕੇ ਸਕੂਲ ਬੰਦ ਸੀ ਔਰ ਅੱਜ 19 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਨੇ। ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਸਟੈਂਡਰਡ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਤੈਅ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਇਹ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਟਾਫ ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਹਿਦਾਇਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇਹ ਨਿਯਮ
तय किए गए हैं उन्होंने नियमों की इन बिन जी पालना वो यकीनी बनाई जाए ता जो बच्चों कोई दिक्कत ना आ सके। तो तुम लैके चलते हैं क्लासरूम से उत्थे दिखाने की माहौल है। असं तुम दिखाना चाहेंगे क्लासरूम जिथे कि तुम देख सकते हो सोशल डिस्टेंस का पूरी तरह पालन किया जा रहा और बच्चों काफ़ी दूरी पर जोड़ा बिठाया गया क्योंकि पंजाब सरकार सख्त हिदायतों ने जिसकी पालना जी यकीनी बनाना स्कूल प्रबंधकों का ही काम है। और जो गल की जाए एक क्लास की तो इसकी कपैसिटी जी भी तो थले ही रखी जानी जी जरूरी बनाने वास्ते निर्देश भी दिए गए हैं। साढ़े नाल मौजूद ने प्रिंसीपल मनदीप कौर। मैम की कहना चाहते हो हूँ अज 7 महीने का समा बीत चुका करीब करीब अज स्कूल खोले ने उसके बारे की कहना? सर असी अज लगभग 7 महीने तो बाद स्कूल खोले हैं। मैं मनदीप कौर प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल सीनियर सैकेंडरी स्कूल मालोड अमृतसर। तुसी देख रहे हो असी सैक्शनस नू दो हिस्सों स्प्लिट किया है। साढ़े कोल एट अ टाइम किसी भी सैक्शन 20 तो बाद बच्चे नहीं होंगे। बेंचेस के उपर निशान लगा के मार्क किया गया है कि कोई भी बच्चा जड़ा है 2 गज की दूरी तो नेड़े ना हो। बच्चे 2 गज की दूरी 6 फुट की दूरी तो वह दूरी असी मेनटेन की हुई है। गेट के उपर थर्मो स्कैनर्स के नाल स्टाफ की ड्यूटी लगी हुई है। बच्चे का टैंपरेचर चैक करके असी बच्चे अंदर एंटर करवा रहे हाँ। हाथ सैनिटाइज करवा के बच्चे स्कूल के अंदर भेजा जा रहा है और नाल दे नाल ही पेरेंट्स वालों दिती हुई स्वय घोषणा या कंसेंट के असी कोविड-19 के विद्यार्थी नू अपनी मर्जी के नाल भेज रहे हैं। उसका भाव यह है कि ऑनलाइन क्लासेस भी साड़ियाँ नाल दी नाल ही चल दी रहन गईयां। जेड़े पेरेंट्स अपने बच्चे नू नहीं भेज रहे उन्हें बच्चों का असी किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होन दवांगे। उन्हां दी स्टडी कार बैठिया भी चलती रहेगी लेकिन जेड़े बच्चे परसनली प्रेजेंट होकर क्लास के पढ़ना चाहते हैं अपने टीचर्स नू मिल के अपन प्रॉब्लम्स सॉल्व करनिया चाहते हैं उन्हां दे वास्ते भी सारा प्रबंध बहुत अच्छी तरह किया हुआ है। पूछना चाहवांगा स्कूल की पूरी स्ट्रेंथ कितनी है ते स्कूल तो 9वीं तो 12वीं तक जो स्कूल खुलिया 9वीं तो 12वीं तक कितने बच्चे स्कूल? हाँ जी सर मेरे को स्कूल की टोटल स्ट्रेंथ 2000 है जिसके 6वीं तो 8वीं के 400 बच्चे ने वो बिल्कुल भी नहीं आ रहे। 9वीं तो 12वीं के बच्चे मेरे को टोटल 1600 ने जिन्हों असी दो हिस्सों स्प्लिट किया है। एक ग्रुप के 800 बच्चा एट अ टाइम प्रेजेंट होएगा। 50 के करीब साड़े क्लासरूम्स ने 100 तो अबव साड़ा स्टाफ है और एट अ टाइम लैस दैन 20 बच्चे हर क्लास बैठनगे और उन्होंने स्टडी का जोड़ा सारा इंतजाम असी कर लिया हुआ। 1600 बच्चे कह रहे हो स्ट्रेंथ हैगी 9वीं तो 12वीं तक जी। तो अज पहले दिन कितने बच्चे आए? सर पहले दिन लगभग साढ़े को 20% बच्चे प्रेजेंट हुए हैं जो कि बहुत घट हैं पर मैं उम्मीद करती हाँ कि इन्हों वेख के बाकी बच्चे मोटीवेट हो गए पेरेंट्स मोटीवेट होने तो आने वाले दिनों के पेरेंट्स हो सकता है कि अपने बच्चों को भेजन असी यही उम्मीद करते हैं। कितने घंटे दे टोटल क्लास जिहड़ियां लगनगियां और जो वाटर पॉइंट जिते हैगे ने जिते लगातार जो पानी बच्चे पीन जाएंगे उत्थे की ज़्यादा मेन बच्चों की सुरक्षा या सोशल डिस्टेंस मेनटेन करने वास्ते की कीता जाए? हाँ जी सर तुसी देख रहे हो 3 घंटे के वास्ते साढ़े कोल बच्चों ने स्कूल रहना है। असी बच्चों के वास्ते टाइम 9:30 to 12:30 रख्या होया है। वैसे तो असी विद्यार्थियों को गाइड किया कि वो अपना खाना तो पानी की बॉटल जी लैके आन खाना और पानी किसी के नाल शेयर ना करन किसी भी चीज़ नू अननेसेसरी टच ना करन सोशल डिस्टेंसिंग मेनटेन करके रखन। बाकी पीन वाले पानी के वास्ते आरओ वगैरह साड़ा सारा लगा हुआ है। गाइडलाइनस के अकॉर्डिंगली फुट ड्रिवन सिस्टम जड़ा है उन्हूं चलान दे वास्ते साड़ा वो प्रबंध चल रहा है वो विद इन अ डे सारा रेडी हो जाएगा। सर 3 घंटे की सारी क्लास होएगी क्या इस रिसेस भी दी जाएगी? नहीं सर कोई ब्रेक इस 3 घंटे के क्योंकि ब्रेक का मतलब है कि बच्चे एक दूसरे के नेड़े होंगे और वो नेड़े होना उन्होंने सेहत वास्ते हानिकारक है इस करके ये ड्यूरिंग कोई भी ब्रेक जी बाहर जाने वास्ते बच्चे नहीं दी जाएगी। जो स्टाफ है उन्होंने वास्ते भी जो खास हिदायत है हिदायत जी पालना किस तरह यकीनी बना? बिल्कुल सेम हिदायत ने जी बच्चों ने 9:30 आना है। स्टाफ वास्ते हिदायत है कि उन्होंने 9 बजे स्कूल पहुँच जाना है। मास्क पाना उन्होंने वास्ते भी कंपलसरी है। हाथ बार बार सैनिटाइज करने उन्होंने वास्ते भी जरूरी ने। बच्चों के नाल सोशल डिस्टेंसिंग मेनटेन करना बच्चों वास्ते भी लाहेवंद है अध्यापकों वास्ते भी। तो मैं यही कामना करती हाँ कि गवर्नमेंट दी इंस्ट्रक्शन से असी स्कूल खोलिया परमात्मा मेहर रखे साढ़े बच्चे साढ़े अध्यापक बिल्कुल सेफ रहन और ये बच्चे अपने घर अपने इलाकों अपनी स्टेट नू सेफ करके
नॉलेज गेन करन और एक चंगे नागरिक बन सकन। ये 7 महीनों के पीरियड की गल की तो जरा ऑनलाइन पढ़ाई सी कभी अगे बच्चे शायद ऑनलाइन पढ़ाई नहीं की होगी तो ऑनलाइन पढ़ाई में बच्चे काफ़ी दिक्कत भी आती होगी क्योंकि कई सारे को स्मार्टफोन शायद नहीं होंगे तो हूँ जो ऑफलाइन पढ़ाई का फिर दोबारा शुरू किया इस बच्चे की पढ़ाई जी पहले 7 महीने इफेक्टिड हुई है उसमें किस तरह कवर की जाए। सर जिहड़े 7 महीने लंघे हैं ऑनलाइन पढ़ाई साड़ी बहुत अच्छी चलती रही है। बहुत थोड़े बच्चे होंगे जिन्हों को मोबाइल्स नहीं सी, तकरीबन पेरेंट्स ने बच्चों मोबाइल्स और नैटपैक का इंतजाम करके दिता हुआ सी। साडे टीचर्स बहुत वधिया तरह जूम के थ्रू और वीडियोज़ के थ्रू बच्चों पढ़ा रहे सी। पिछले दिन ही पैस का टैसट हो रहे हैं और टैसट में साडे बच्चों की शमूलीयत बहुत वधिया है और इन्हों का स्कोर भी बहुत अच्छा रहा है। वो अपने आप में इस चीज़ का सबूत है कि ये बच्चे वधिया तरीके दे नाल पढ़ाई करते रहे ने। पर जिते टीचर और बच्चे की इंटरैक्शन ना होने करके जिहड़ा बच्चे का नुकसान होया वो भरपाई वास्ते ये एक अच्छा मौका है कि बच्चा अपने अध्यापक नूं मिल के अपनी परसनल प्रॉब्लम्स नूं सॉल्व कर सकता है, अपनी स्टडी नूं होर ज़्यादा इंप्रूव कर सकता है। मैं यही विश करती हाँ कि ये बच्चे सेहतयाब रहन, इन्हां दी सेहत वधिया होवे, ये मेहनत करन ते बहुत अगे वधन। पंजाब सरकार ने SOP यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी किया है, उसकी इन बिन पालना की जाए? जी सर बिल्कुल, उसकी पूरी पालना की जाए। तो ये सन प्रिंसीपल मनदीप कौर सरकारी स्कूल माल रोड के प्रिंसीपल ने, उन्होंने गलबात की और उन्होंने दसिया भी जोड़े भी SOP तय किए गए हैं सरकार वालों उन्होंने इन बिन पालना की जा रही। तुम दस दिए अज तो 9वीं तो 12वीं तक की पढ़ाई जी शुरू हो गई है और तुम देख सकते हो ये बच्चे जोड़े ने स्कूल आए ने और इन का सोशल डिस्टेंस पूरी तरह मेनटेन रखा जा रहा, बच्चों वालों मास्क पहने गए हैं और अपने नाल ही घरों सैनिटाइज शीशे भी हैं बच्चों वालों लिया गई ने और जिन्हें भी नॉर्म्स ने तय किए गए हैं उन्हों की पालना जी यकीनी बनाई जा रही है। जोड़े स्टाफ वास्ते भी नॉर्म ने प्रिंसीपल मैम ने वो भी दस्या भी उन्होंने वास्ते भी जोड़े नॉर्म्स ने वो भी पूरी तरह यकीनी बनाए जा रहे हैं और हूँ जी 7 महीने बाद बच्चों स्कूल आने का जोड़ा मौका दिता गया। उस तो बाद प्रिंसीपल मैम का यही मानना भी हूँ जी सीधी इंट्रैक्शन जी होएगी बच्चों की और जी ऑनलाइन पढ़ाई तो बच्चे कर ही रहे थे पर हूँ जी सीधी इंट्रैक्शन होएगी। उस तो बाद जी इन बच्चों की जी पढ़ाई में कुछ रुकावट जी बनिया हुई सी रुकावट दूर हो और बच्चे मुड़ तो जोड़ा भी सिलेबस पिछले छुटिया वो सिलेबस भी जरा कवर कर पाएंगे। कैमरा परसन मुकेश बावना, सिकंदर पसीचा, दैनिक सवेरा TV, अमृतसर। ऑल वर्ल्ड ओपन चैलेंज 17-time गोल्ड मेडलिस्ट मियां रफीक मोहम्मद, पंडित मौलवी बेगम तांत्रिक, इन्हां चोरा ठगा तो सावधान। स्पेशलिस्ट वशीकरण, सट्टा नंबर, लव मैरिज, पति पत्नी च अनबन, विदेश च पक्का होना, कारोबार दा ना चलना, सिर्फ 31 घंटिया विच समाधान। फ्री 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 मियां रफीक मोहम्मद, मोबाइल 84374 94647, 84374 94648।